अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फार्मासिस्ट वर्ल्ड। मेरे चैनल पे आपको खुश आमदीद। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी खुश्क खांसी और बलगमी खांसी के लिए कुछ होम रेमेडीज। खांसी के इलाज के लिए बहुत सी होम रेमेडीज हैं। आप खांसी को ट्रीट करने के लिए साल्ट वाटर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर शहद, लीमू, लौंग, पुदीना, लहसुन, अदरक और हल्दी जैसे किचन में इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स को इस्तेमाल करके खांसी को घर बैठे ट्रीट कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं अपनी फर्स्ट होम रेमेडी की तरफ। तो फर्स्ट होम रेमेडी हमारी है नमक वाले पानी के साथ गरारे करें। आपने करना क्या है, एक गिलास नीम गर्म पानी लेना है और इसमें आपने हाफ टी स्पून या फिर 1/4 टीस्पून नमक ऐड कर देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इस सोल्यूशन से आपने गरारे कर लेने हैं और उस वक्त तक गरारे करने हैं जब तक कि पानी का गिलास खाली हो जाए। सॉल्ट वाटर से गरारे करने का फ़ायदा क्या है, ये सॉल्ट वाटर हमारे सूजे हुए और खांसने की वजह से ज़ख्मी हो जाने वाले टिश्यूज़ से भी बलगम को खींच लाता है और गले की खराश और बेआरामी से सुकून पहुंचाता है। खांसी जो है वो ज़्यादातर खुश्की की वजह से होती है और इसके अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो जाती है। इसलिए सर्दियों के मौसम में रूम्स में ह्यूमिडिफायर्स लगा कर भी आप खांसी से बच सकते हैं। दूसरी रेमेडी हमारे पास है हनी यानी शहद। शहद में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है और ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है। इसके साथ साथ वूंड हीलिंग की खासियत भी रखता है और गले की खराश, सूजन और दर्द से आराम पहुंचाता है। इसको आप नाइट कफ और डे कफ यानी दोनों किस्म की खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो शहद को आप एक गिलास पानी में डालकर दिन में 3 से 4 दफ़ा लें या फिर ग्रीन टी के साथ भी ले सकते हैं। शहद के इस्तेमाल से सूदिंग इफ़ेक्ट मिलेगा आपको, लेकिन 1 साल से कम उम्र बच्चों को शहद हरगिज़ ना दें। तीसरी होम रेमेडी हमारे पास अदरक है यानी जिंजर। अदरक तकरीबन हर घर में किचन इंग्रेडिएंट है और स्पाइस के तौर पे इस्तेमाल होता है। इसको हम खांसी के इलाज के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक एक्टिव इंग्रेडिएंट जिंजरोल के नाम से मौजूद होता है, जिसकी वजह से अदरक एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी रखती है, यानी बैक्टीरियल ग्रोथ को भी रोकता है और गले की स्वेलिंग को भी कम करता है। इसके साथ साथ ये हमारे एयरवेज के जो एग्जेजरेटेड रिस्पॉन्स होते हैं यानी पेशे हसास या ज़्यादा हसासियत को रोकता है और सूदिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है। गले की खराश से आराम हो जाता है। अदरक को आप शहद के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पानी के साथ भी ले सकते हैं। एक तरीका ये है कि आप रॉ जिंजर यानी अदरक लें और इसको स्लाइसेस में कट कर लें, 3 से 4 सेंटीमीटर के स्लाइसेस या फिर मुनासिब साइज़ के टुकड़े काट लें और एक एक करके इनको चबा लें और जो इसका रस होगा इसको आपने मुकम्मल तौर पर चूस लेना है। 3 से 4 टुकड़े खाने के बाद आप 1 चम्मच शहद लें। याद रहे कि जब आप अदरक के रस चूसेंगे तो इससे आपके गले में थोड़ी बहुत इरिटेशन टाइप फील होगी, लेकिन आपने पानी नहीं पीना। 1 चम्मच शहद लें और इसमें थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करके मिक्स कर लें और इसे चम्मच से अपने थ्रोट में डायरेक्ट प्लेस करना है, यानी चाटना नहीं है, डायरेक्ट थ्रोट तक लेके जाना है। जैसे ही आप ये अमल करेंगे, चाहे आपको बलगमी खांसी है या फिर खुश्क खांसी है, बहुत जल्द आपको आराम आ जाएगा। तो आप इसी शहद और काली मिर्ची वाले जो मिक्सचर है इससे अपने थ्रोट को थोड़ा टाइम के लिए लुब्रिकेट रखें, तो इससे बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। और इसी तरह आप दिन में 3 से 4 दफ़ा ये प्रोसेस करें, इंशाल्लाह 4 से 5 दिनों में खांसी से बिल्कुल निजात हो जाएगी। लेकिन याद रहे कि इस रेमेडी के दौरान आपने पानी इस्तेमाल नहीं करना और ना ही 30 मिनट तक इसके बाद आप पानी पिए। लेकिन अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं अदरक का तो ये मैदे का मसला हो सकता है, यानी लूज़ मोशन लग सकते हैं या फिर हार्ट बर्न फील हो सकता है। सो दिन में 2 से 3 या 3 से 4 दफ़ा काफ़ी है। उसके बाद चौथी रेमेडी है हमारे पास मार्शमेलो रूट। ये एक जड़ी बूटी है जो कि कफ सिरप्स और लोजेंजीज में इस्तेमाल होती है और ये जड़ी बूटी गले की खराश को कम करती है और खुश्क खांसी की वजह से होने वाली गले की जलन से भी आराम पहुंचाती है। नेक्स्ट है हमारी होम रेमेडी नंबर 5 पेपरमिंट प्लस लेमन।
यानी पुदीना और नींबू। इसको भी आप खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है मेंथोल के नाम से एक एक्टिव इंग्रेडिएंट है जो कि कूलिंग इफ़ेक्ट पैदा करता है और इसके साथ साथ पेन रिलीवर भी है, यानी दर्द से भी आराम पहुंचाता है और खांसी को आने से रोकता है। तो आप पुदीने को कहवे या ग्रीन टी के साथ भी ले सकते हैं या फिर मार्केट से पेपरमिंट लोजेंजेस भी परचेज कर सकते हैं। लोजेंजेस का मेन काम गले की लुब्रिकेशन करना होता है और सूथिंग इफेक्ट प्रोवाइड करना होता है और खराश से बचाते हैं। और 6 जो होम रेमेडी हमारे पास है वो है टर्मेरिक यानी हल्दी। ये भी स्पाइस के तौर पे इस्तेमाल होता है। हल्दी में करक्यूमिन इसका एक्टिव इंग्रेडिएंट है जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी रखता है, जिसकी वजह से हल्दी जो है इसको एशियन ममालिक में कफ और कोल्ड के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है? 1 गिलास नीम गर्म पानी में आपने 1/2 चम्मच हल्दी पाउडर या फिर 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालें और इससे गरारे करें, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप सॉल्ट वाटर से गरारे करते हैं, और उस वक्त तक करें जब तक पानी ख़त्म ना हो जाए। 4 से 5 दिन के लिए ये अमल करें, इंशाल्लाह अच्छे रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको छींके वगैरह आती हैं ज़ुकाम की वजह से तो भी हल्दी का गरारे करने से ये रुक जाएंगे। उसके बाद 7th जो हमारे पास होम रेमेडी है वो है मलट्ठी यानी लिकोराइस रूट। मलट्ठी बेसिकली रूट है जो कि हाजमे के मसले, खांसी या फिर बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शंस के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होती है। इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है ग्लाइसराइजीन मौजूद होता है जो कि कफ रिफ्लेक्स को सप्रेस करता है और खांसी को रोकता है। ये मलट्ठी का स्वीट होती है टेस्ट में, तो ये गले की खराश को भी कम करती है। इसको इस तरह से इस्तेमाल करें कि इसे 1.5 इंच मलट्ठी लें और इसको शहद में डिप करके यानी डुबोकर चूस लें। 1.5 इंच मलट्ठी लें और इसको शहद में डुबोकर चूस लें और 7 दिन तक इस तरह करें। दिन में 2 से 3 दफ़ा खुश्क और बलगमी खांसी दोनों किस्म की खांसी से निजात होगी। लास्ट हमारे पास जो रेमेडी है वो है भुने हुए चने, रोस्टेड ब्लैक ग्राम। वैसे तो आपने सुना होगा कि भुने हुए चने ब्रेन हेल्थ में मददगार साबित होते हैं। इसके अलावा ये ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करते हैं और हेल्दी हेयर्स की ग्रोथ को भी प्रमोट करते हैं। लेकिन इसके अलावा भुने हुए चने खांसी से आराम पहुंचाने में भी मददगार साबित होते हैं। इनको इस्तेमाल कैसे करना है? 1 मुट्ठी भुने हुए चने सुबह खाली पेट खाएं और याद रहे कि चने खाने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना। 7 से 8 दिन तक इस नुस्खा, इस रेमेडी का इस्तेमाल करें और खांसी से निजात पाएं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह पाअमान।